रावण के संग गलबहियाँ डालकर मेरे स्वयंवर मर्यादा पुरुषोत्तम राम ही नहीं, सिर्फ लक्ष्मण जति भी आते हैं। एक हाथ से बालक भरत को साथ ले, दूसरे हाथ में राजा ऋषि जनक का हाथ ले, कामी दशरथ भी कभी कभी दिख जाते हैं। राम नामी ओढ़े कायर विभीषण को सती सुलोचनाओं के एक पत्नी व्रती मेघनाद लाते हैं। पिता भाई पति पुत्र श्वशुर जामता इस नगर शब नीरे पुरुष हैं। यहाँ पर नहीं और रिश्ते हैं, नहीं और नाते हैं। मामा भांजे चाचा भतीजे साथ साथ आते हैं। वाहन के फालतू व्यय को बचाते हैं। बनिए के बेटे हैं, थोक में सौदा सस्ता पटाते हैं। इस नगर नहीं अक्सर तुम सिर्फ एक बार आए हो, इसलिए तुम्हारी अनभ्यस्त बाल आँखों ने जीने के चिपचिपे बलगम को देखा है। पीक से गीली रेलिंग के ऊपर नसीखिया अपराधी हाथ तभी जा लगा है। सैकड़ों सर्पों ने एक साथ तब तुम्हें डसा है। बदबूदार कैलीसी पौड़ियों को जूतों के तल्लों के पार से छुआ है। लक्ष्य लक्ष्य बिच्छुओं के डंक का अनुभव फिर भी तुम्हें हुआ है। तन मन मस्तिष्क आत्मा के द्वारा निगली हुई गंध को उल्टियों में देखकर रेल की सीटी सी हृदय को बीधती आरी सी चीरती चीख निकल गई है। क्योंकि यहाँ पर नहीं अक्सर तुम सिर्फ एक बार आए हो। सुनो, तुम्ही को बताती हूँ, आज यहाँ आकर झूठ को भी अगर कोई यह कहता है कि ब्याह मैं करूँगा, कलंक मैं हरूँगा, तो सिर्फ सुनकर मेरे मन की कोई लेसी गुनाहगार धमनियों का बदबूदार मटमैला रक्त खौल जाता है। मुख माथे पे खुदी क्रूर कठोर रेखाएं पहले से और अधिक गहरी हो जाती हैं। व्यापारिक नम्रता का कांच टूट जाता है। नपुंसक सभ्यता का धैर्य छूट जाता है। घृणा का जहर मेरी आत्मा में गहरे रम गया है, खून में मिल गया है, विष बन गया है। इसलिए अब मुझसे ब्याह करने की मेरी काली कलंकित मांग पर चरबीला पांव धर दयावीर बनने की बात जो कहता है, मार से सूजी हुई अनेकों नील पड़ी फोड़े सी दुखती मेरी चितकबरी पीठ पर सवार हो धर्मवीर बनने की घात जो करता है, उसे मैं मूढ़ा टकी की वैश्या धुआंधार अश्लील गालियां देती हूँ। जीने की उसी लिचपिची केली सी पौड़ियों पर से नीचे ढुलकवा देती हूँ, कूड़ा सरीखा फिकवा देती हूँ। यदि तुम्हें पता हो, नयन खोलकर यदि तुमने कभी लखा हो, तो मुझे सिर्फ इतना बताओ, बलगम में फंसी हुई थूक में धंसी हुई तड़प तड़प उपायहीन मरती हुई कोई मक्खी आस पास यहीं कहीं भूले से तुमने कभी देखी है? हाय, मैं भूल गई, मूर्खा पगली, कहाँ की मक्खियाँ। तुमने तो सुषमा की जलपरियाँ देखी हैं। जरा सुनो, आँखों के कोने में लगी हुई आकाशी कल्पना की दीण को पोंछ लो। इंद्रधनुषी नभ के शून्य से काली कुरूप ठोस धरा पे उतरो। बूढ़े क्षयग्रस्त रोगी समाज के बलगम में फंसी हुई, कान तक धंसी हुई कुरूप गंदी सामने खड़ी भौंडे तरीके से मुस्काती लाज से नहीं, सीधे भद्दे संकेत से बुलाती। उखड़े परों वाली सभ्यता समाज कला सुंदरता को सबसे बड़ी गाली मूक मारती हुई मेरे तन आत्मा की नारी शरीरी मक्खी को देखो, सोचो समझो, कल्पना के सुनहरे जालों को सहस्त्रों वर्ष पुराने
पीलिए ग्रसित संवेदन रहित कांच की निर्जीव आँख से दो वो पोंछो। मनु के ही नहीं, सिर्फ श्रद्धा के भी पुत्र हो, मानव हो, कुछ तो सोचो। मेरे हृदय में इस समय अनगिनत ज्वालाएं जल रही हैं, असंख्यात आंधियां चल रही हैं। जीवन की गर्द जड़ी अलजिदी पुस्तक के सैकड़ों पृष्ठ एक साथ पलट गए हैं। आधार की लेई कभी मुर्दों को नहीं मिली, उखड़े हुए कम नसीब बिखर भी गए हैं। स्थलों की तरह फरर फरर उड़ रहे हैं, कागज के सुकुमार हवाई जहाज़ों से अगल बगल इधर उधर गिर उतर रहे हैं। मगर शायद अब इन्हें समेटना गलत हो, कतई बेकार हो। कपोत बनकर अचीने नगर, इनके उड़ जाने में अजानी डगर, यूं बिखर जाने में पूर्व कल्पना रहित निर्ग्रंथ मुनि से अनियमित असोचे उतर जाने में ही शायद इन्हीं को निहित उपकार हो। छोटे बड़े अनेक दायरों में बटी संकुचित धरा पर ही नहीं, निस्सीम आकाश पर भी इनका अधिकार हो। मुझसे घिन्नाए करोड़ों मानवता को कदाचित इन्हों से प्यार हो। भुवन पर इनका संसार हो। 20 वर्ष पहले एक पृष्ठ उड़ता है, सामने आ गिरता है। सुषमा की एक जलपरी खड़ी है। आज इस क्षण तक इस मधुर जीवन में इंद्रधनुष ओढ़कर पतझड़ को और कहीं छोड़कर नन्हे मुन्ने 6 बसंत आए हैं। उम्र की छोटी सी बगिया ने बिना कंटकों के विभिन्न रूप गंध के 6 सुमन खिलाए हैं। रात को सुलाकर किरण को बुलाकर पितामह सूरज ने इसके जगत में सिर्फ दिन उगाए हैं। आज उसी परी की 6ठी वर्षगांठ है। नए नए वर्ष की पहली सौगात है। छोटे बड़े लाल हरे सैकड़ों गुब्बारे, गुड़िया सा सजा हुआ अच्छा सा कमरा, छोटी सी नई मेज, खूबसूरत मेजपोश, चाँद सा गोलमोल क्रीमदार बड़ा केक, दुधिया हिमालय के बर्फीले शिखर पर, लाल लाल नखरेला गुलाबों का फूल, एक 6 मोमबत्तियाँ, निश्चल हंसी के गगन से ऊंचे, सत सत फव्वारे, स्वर्गित कह कहे, सामने जलपरी, रंगीन परों वाली कोमलांग तितली, रेशमी छींट की कागज सी हल्की, उड़ती फ्राक को उंगलियों मोड़ती, चित्र सी जड़ी गड़ी, जरा झुकी सी खड़ी, अपने को उस दिवस बड़ा अनुमान कर, गर्वित अनुभव कर, कभी मुस्कुराती खुल खिलखिलाती, लाल श्वेत अनगिनत कलियां बिखराती, चांदनी छिटकाती फिर सकुच जाती, नन्हे हाथों की दंसों उंगलियों से, बाल चंद्र ढपती, लो अरे देखो, जैसे मानो सीटी बजाती हो। ऐसे मुंह बनाकर नन्हे नन्हे होठों को गोल कर, मुंह में भर हवा, गुब्बारे शाफुला, अब जलपरी बारी बारी छाओं मोमबत्तियाँ बुझाएगी। छोटे से हाथ में झिलमिल दिप दिप चमचम करता कांटा उठाएगी। सुगंध की लपटें उठ रही जिससे नमकीन भुरभुरे, जन्म दिवस के बड़े खूबसूरत केक को मुस्कुरा कर काटेगी, चाव से बांटेगी। बाबू की लाडली श्वेत कमल जैसे मुलायम हाथों से सबों से पहले उन्हें केक देगी। वे उसे चूमते हैं, झुक कर उठाते हैं, गोद में बिठाते हैं। सत्य से उलझे कल्पना से बिखरे नन्ही मरियम के मासूम बालों में शुद्ध हाथी दांत की
छोटी सी गोलमोल चूड़ी पिन्हाते हैं। अच्छे बाबू हैं। वर्षगांठ के दिवस भेंट देने का नियम कभी नहीं बोलते हैं, सदा ही लाते हैं। अरे देखो नन्ही जलपरी को, अब उसके प्यारे अंकल बुलाते हैं। देखें क्या देते हैं, सोच में पड़े हैं। भेंट को खरीदना बेचारे जल्दी में सदा ही भूल जाते हैं। इसलिए समय पर बचे हुए बालों में उंगलियां घुमाते हैं। कहाँ तक याद रखें, कामकाजी जीव हैं। सहसा मुस्काते हैं, परी को बुलाते हैं। पान को थूक कर, चांद को चूम कर, मक्खिन जीन के बुर्राक चिट्टे लंबे कोट को जेबों से टटोलते हैं। प्लास्टिक के बटुए को खोलते हैं। नोट सभी 10 के हैं। एक को उठाते हैं, पुनः मुस्काते हैं। वे उसे अपनी प्यारी नन्ही मुन्नी जलपरी को देंगे, पर वह पहले स्कूल में सीखा नया गीत गाएगी, नृत्य दिखलाएगी। पर संकोच में है, बड़े ही सोच में है। यह क्या उसके अच्छे बाबू भी शंकित हो रहे हैं? स्वेद की बूंद बूंद गिन गिन कमाए ढेर सी फीस के अनमोल रुपए कहीं कुएं के बीच में तो नहीं फेंक रहे हैं। तब वह बिल्कुल नहीं शर्माएगी। जो कुछ सीखा है वह सब दिखला उसकी शंका अवश्य मिटाएगी। जलपरी नाचती है, नन्ही लताओं को झूला झुलाती है। चांद के चहुं ओर कोमल पतली उंगलियां फिराती है। बाल मीरा के शुभ पवित्र मस्तक से स्वेद की एक बूंद टपक कर गिर जाती है। जलपरी गाती है कांपते गले से, अंग्रेजी गीत की कड़ियाँ उठाती है। अच्छे बाबू से शाबाश पाती है। चाचा के चौड़े फूली नसों वाले मुट्ठी में कसे मजबूत हाथ से नीले चमकीले नोट को लाती है। बहुत खुश होती है। मैना सी फुदकती खिलकती फिरती है। सबों को दिखाती है माथे से टपके अमृत के कण को। उस एक क्षण को भूल सी जाती है। परी की मम्मी भी देखो खुश है, ताली बजाती है। तरल मुस्काती है, अपनी लाडली चतुर जलपरी को पास में बुलाती है। गले से लगाती है, पीठ थपथपाती है, जगत से अनभिज्ञ पवित्र हंसिनी की बालमोरनी की अत्यधिक प्रशंसा करती है। बदले में धीरे से नीला चमकीला नोट ले लेती है। बेचारी जलपरी उदास हो जाती है। माथे की बूंद फिर चमक उठती है, फिर उभर आती है, मम्मी को देखती है। बाबू की अदालत आंखों से गुमसुम फरियाद करती है। वे मुस्कुराते हैं, उसे समझाते हैं और आंखों के द्वारा ही अपना एक तरफा फैसला सुनाते हैं। 10 के नीले नोट के बदले चॉकलेट देते हैं। तब जलपरी सरल बाल मन से सब जान लेती है। अपना छुटकपन अनुमान लेती है, धन का बड़प्पन पहचान लेती है। जीवन की पुस्तक का 20 वर्ष पहले का स्वर्ण अक्षरों छपा सन्मुख आ गिरा, पृष्ठ दोबारा उड़ जाता है। ऐसी ही 2 4 10 20 50 100 अनगिनत लावारिस पृष्ठ, टिड्डियों के दल के सदृश मेरे भाव विहीन मुर्दा आकाश पर गड़गड़ाते काले बादलों से छा गए हैं। मन के पिंजरे को तालियों युक्त द्वार आज मैंने पूरा खुला छोड़ दिया है। स्मृतियों के तमाम बुज़दिल बूंदी शकों को अपने हाथों आज़ाद कर दिया है। हृदय के अनाथालय में पली आत्मविश्वास रहित लंगड़ी लूली असंख्यात स्मृतियों को जिंदगी की सड़कों रहित हरित हवादार चरागाह में पशुओं सा अकेला खुला छोड़ दिया है। हृदय पर रखी भारी कुरूप दैत्याकार संगमरमर की शिला
उछाल कर विगत में बहुत दूर फेंक दी है। यादों की बुढ़िया सर्पिणी के समस्त विष बुझे दांत तोड़ जड़ से उखाड़ डाले हैं। अब उस नागिन का कैसा भी तेज तीखा जहर मेरे मन शरीर के एक रोए तलक का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आज मैंने उसका संपूर्ण विष गटागट स्वयं पी लिया है। अब मैं भी एक विष कन्या हूँ, नागिन से ज़्यादा जहरीली हूँ। 20 वर्ष के छोटे से अंतराल में मेरी जलपरी चुड़ैल बन गई है।